आपके यूट्यूब चैनल डीएसएसबी गवर्नमेंट जॉब। डीएसएसबी का 2 नोटिस आए हैं रिज़ल्ट से रिलेटेड, जिसका पोस्ट नेम है कैंटीन अटेंडेंट, पोस्ट कोड है 10/24। यहाँ पर जो वैकेंसी थी डीएसएसबी में, टोटल वैकेंसी यहाँ पर शो नहीं हो रही है टोटल वैकेंसी पर इसका जो रिज़ल्ट है वो आज आ चुका है और देखते हैं इसका क्या रिज़ल्ट है। इसमें शायद वैकेंसी कम ही थी, इसलिए यूआर की जो वैकेंसी थी उसी का रिज़ल्ट आया है। 200 में से यूआर की 174.25 कट ऑफ गई है और यहाँ पे एक वेटिंग पैनल लिस्ट भी निकाली है जिसमें 166 है यूआर के मार्क्स। ठीक है गाइस, अगर जिन्होंने भी कोर्ट ये कैंटीन अटेंडेंट का फॉर्म भर रखा है उसे एक बार रिज़ल्ट ज़रूर देख लें अपना। और दूसरे नोटिस की बात करते हैं। दूसरा नोटिस आया है आपका फार्मासिस्ट अंडर पोस्ट कोड 1/24। यहाँ पे जो टोटल वैकेंसी थी 318 वैकेंसी थी। कैटेगरी वाइज यहाँ पे सारी वैकेंसी दे रखी हैं और इसका जो ये है मेन रिज़ल्ट है, ये टायर ऑनलाइन रिटर्न टायर 1 का रिज़ल्ट है ये। ठीक है गाइस, और देखते हैं यहाँ पे जो इनकी फाइनल कट ऑफ गई है वो क्या गई है। हाँ, तो यहाँ 318 वैकेंसी पर यहाँ पर जो यूआर की है 123.04, ईडब्ल्यूएस की 100 पे है, ओबीसी 93.10, एससी 115 पे है, एसटी 65.92 पे है और पीडब्ल्यू कैटेगरी ए का है 68.36, पीडब्ल्यू कैटेगरी सी है 74.97, कैटेगरी बी एंड सी 70.94 और स्पोर्ट्स पर्सन का है 109.23। यहाँ पे वेटिंग पैनल लिस्ट भी जारी की है इन्होंने। दोस्तों, जो भी आप यहाँ पे सिलेक्ट हुए उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं और डीएसएसबी